हर हर महादेव। दोस्तों आज मैं जा रहा हूँ जंगल में पौधे लगाने। यह देखिए कुछ पौधे और उनके बीज। हमारे घर के पास ही एक पेड़ है, उसके यह बीज जड़े हुए थे। दोस्तों यह 3-4 पौधे बरगद और पीपल के, यह भी मैं जंगल में लगाऊंगा। यह है वो पेड़ जिसके बीज और पौधे मैं लेकर जा रहा हूँ। साथ में अपने पौधे लगाऊंगा और बीज वहाँ पे छिड़क दूंगा ताकि पौधे उग सके जितने हो सके। यह है पौधे और बीज नीचे जड़े हुए थे। आज बारिश का मौसम है। यह है औजार, इसको साथ ले जाऊंगा अपने। ये देखिए बारिश का माहौल है, बारिश लगी हुई है। हमने पौधे डाल लिए बैग में और मेरे साथ जा रही है मेरी बेटिया मेरा सहयोग करने। यह हमारे साथ पौधे। हम पहुंच गए हैं जंगल में, जहां हमने 1.5-2 घंटे पौधे लगाए, घूमे फिरे, वीडियो बनाई। ये देखिए कुछ क्लिप्स। दोस्तों सभी पौधे ज़रूर लगाएं इस बरसात में। अपने घरों में फलों के पौधे या जंगलों में कुछ ना कुछ पौधे ज़रूर लगाएं।